नमस्कार, मैं राज्य के गया जिला की रहने वाली हूँ। मुझे सर्दी, खांसी, बुखार, गले में तेज दर्द की समस्या लगभग 1 सप्ताह से थी। फिर मुझे किसी ने भारतीय स्वरोजगार संघ द्वारा वैदिक रीति से निःशुल्क पंचतत्व हेल्थ केयर चिकित्सा ऑनलाइन के बारे में बताया और फिर मैं इस ग्रुप से जुड़ गई। इस ग्रुप में जुड़ने के बाद गोपाल बर्मन द्वारा कलर ट्रीटमेंट से मुझे 2 दिन के अंदर राहत महसूस हुई। अब मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ और मैं और लोगों से यही कहना चाहूँगी कि वो भी इस संस्था से जुड़ें। नमस्कार।